हेलो दोस्तों, बहुत से भाई कहते हैं कि हमारी गाड़ी में बजाज सीट्रेंड वगैरह में, प्लेटिना में, ये सब ज़्यादातर सभी बजाज की गाड़ियों में बिना ब्रेक दबाए भी चूं चूं की जो आवाज़ आती रहती है, जैसे कुछ चीज़ इसके अंदर टच हो रही है। तो आपको कुछ नहीं करना है, पूरा व्हील खोलना है आपको। इसका व्हील अच्छी तरह ये चीज़ें साफ़ कर लेनी है एमरी पेपर के साथ, और ये ब्रेक शू भी आपको साफ़ कर लेने हैं। और उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो स्प्रिंग होते हैं इन पर ग्रीस लगा देना है। ग्रीस लगाने के बाद क्या होगा, जो इस पर हल्का फुल्का जो टच होता है, इस पर टच होना बंद हो जाएगा और आपकी जो आवाज़ है आवाज़ बंद हो जाएगी। और आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई। हम ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स बताते रहते हैं हमारे चैनल पे, और हमारे चैनल को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा प्लीज़, ठीक है।